हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। आज का सब्जेक्ट हमारा बेटा इंग्लिश। क्या करेंगे हम इंग्लिश में? साउंड ऑफ ओ। पिछली वीडियो में भी हमें साउंड ऑफ ओ किया था, लेकिन आज हम कुछ साउंड ऑफ ओ के वर्ड्स बनाएंगे, वो आप ध्यान से इस वीडियो में देखोगे। अब देखो बेटा, ये हमें बीच में लिख दिया ओ जी ओ और आगे लिख दिया डी। आप अब इसको मिला के और आप वर्ड बना के इसको यहाँ लाइन के ऊपर लिखोगे। देखो क्या बना ये डी ओ जी, यहाँ लिखो बेटा डी ओ जी। क्या बन गया? पढ़ो। डी का फोनिक साउंड क्या है हमारा? डी का डे। ओ जी, जी का क्या है? ग। क्या बन गया? डे ओ ग। अगर हम इसको हिंदी में पढ़ेंगे तो भी इसकी यही आवाज़ आएगी, डी ओ जी डॉग। आगे देखो एफ ओ जी, क्या लिखा है हमें? एफ ओ जी। आपकी फोनिक साउंड क्या है? फे। ओ ग फोग। क्या बन गया बेटा ये? एफ ओ जी फोग। क्या बन गया? एफ ओ जी फोग। आगे देखो एल ओ जी, यहाँ लिखो एल ओ जी। क्या बन गया बेटा ये? एल ओ जी लोग। एल का फोनिक साउंड क्या है? ले ओ ग। जी का फोनिक साउंड क्या है? ग। तो क्या बन गया ये? एल ओ जी लोग। ऐसे देखो यहाँ सर्कल में क्या लिख दिया? ओ टी ओट। क्या बन गया ये? ओ टी ओट। अब ऐसे ही आप वर्ड बनाओ इसका। ये क्या है हमारा? पी। यहाँ क्या लिखोगे? पी। अब क्या लिखोगे? ओ टी। यहाँ लिखो ओ टी। अब देखो पी ओ टी, यहाँ लिख दिया पी ओ टी। अब इसको पढ़ो, क्या बन गए? पी ओ टी पोट। पी का फोनिक साउंड क्या है? पे ओ टी। क्या बन गया? पोट। आगे देखो डी, क्या लिखेंगे बेटा हम यहाँ? डी। क्या लिखेंगे? डी ओ टी। क्या लिखेंगे? ओ टी। अब इसको पढ़ो, क्या बन गया ये? डी ओ टी। डी ओ टी डॉट। आगे देखो एच, क्या है बेटा ये? एच। यहाँ हम क्या लिखेंगे? एच। आगे क्या है? ओ टी। यहाँ क्या लिखेंगे? ओ टी। अब इसको पढ़ो एच ओ टी। एच ओ टी होट। एच का हमारा फोनिक साउंड क्या है बेटा? है ओट है होट। क्या बन गया ये? होट। ऐसे ही अगर आपको फोनिक साउंड सभी आते हैं ए टू जेड, तो आपको कोई दिक्कत नहीं है इंग्लिश के वर्ड बनाने और पढ़ने में। आगे देखो क्या है ये? पी। यहाँ क्या लिखेंगे बेटा? पी ओ डी। आगे क्या लिखेंगे? ओ डी। अब बोलो ये टेल मी, बताओ क्या बन गया ये? पी ओ डी। यहाँ लिख दिया, बोलो अब क्या बन गया ये? पोड। पी ओ डी पोड। पी का फोनिक साउंड क्या है? पे ओ डी पोड। आगे देखो क्या है ये? जी। क्या लिखना है यहाँ? जी। आगे क्या है? ओ डी। क्या लिखेंगे? ओ डी। जी ओ डी। क्या बन गया बेटा? गोड। जी ओ डी गोड। आगे देखो आर। क्या बेटा ये? आर। यहाँ लिखो आर। आगे क्या लिखोगे? ओ डी। आर ओ डी। बोलो बेटा अब ये पढ़ो इसको। आर का फोनिक साउंड क्या है? रे। रे ओ डे रोड। क्या बन गया ये? रे ओ डे रोड। अब देखो ओ डब्लू, सर्कल में क्या है? ओ डब्लू। ये क्या है हमारा? एल। यहाँ क्या लिखेंगे? एल ओ डब्लू। एल फोनिक साउंड क्या है? ले ओ डब्लू लो। क्या बन गया ये? एल ओ डब्लू लो। आगे देखो आर। क्या लिखेंगे यहाँ बेटा? आर ओ डब्लू। क्या बन गया? आर का फोनिक साउंड क्या है? रे ओ डब्लू रो। क्या बन गया बेटा ये? रो। आगे क्या है ये? बी। यहाँ क्या लिखेंगे? बी ओ डब्लू। बी ओ डब्लू
बो। ये हमारा है आज का साउंड ऑफ वोवल ओ, मेक द वर्ड्स। ये इंग्लिश का हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम करेंगे सब्जेक्ट हिंदी। हिंदी में क्या था हमारा, ई की मात्रा, छोटी ई की मात्रा। क्या है ये हमारी छोटी ई की मात्रा। अब देखो कैसे है ये, पिछली जो वीडियो करवाई थी उसमें सिंगल वर्ड पे मात्रा करवाई थी, क ई की, ख ई खी, ग ई गी, ऐसे। आज हम करवाएंगे इसके साथ अक्षर लगा के, दो अक्षरों का मात्रा लगा के करवाएंगे। ये वीडियो आप ध्यान से देखोगे कैसे ही। देखो पहले आप अक्षर को पढ़ोगे, क ई ल। इसकी साउंड बिल्कुल धीरे से बोलोगे आप। कै को तो बोल सकते हो, लेकिन जब मात्रा लग जाती है तो इसकी साउंड कम हो जाती है छोटी की मात्रा में। कै ई की, ल किल। क्या बन गया बेटा ये, किल। आगे देखो, ख ई ल खिल, त ई ल तिल, ब ई ल बिल, मैं ई ल मिल। पहले आप अक्षर पढ़ोगे, फिर मात्रा पढ़ोगे, फिर आगे अक्षर पढ़ोगे। ग ई न, क्या बन गया बेटा, गिन। द ई न, क्या बन गया बेटा ये, दिन। प ई न, क्या बन गया बेटा ये, पिन। ब ई न, क्या बन गया बेटा ये, बिन। आगे देखो, क ई की ल आ, ये क्या है, ला, ल आ ला। क्या बन गया ये, कीला। क ई ल आ किला। आगे देखो, श ई सी ल आ ला, शिला। इसको धीरे से बोलोगे आप, शिला। आगे देखो, क ई ये आ, क्या बन गया बेटा ये, किया। ज ई जी ये आ या, जिया। आ की मात्रा आपकी पहले हो चुकी है, इसके साथ आ की मात्रा लगा के भी आप पढ़ोगे। आगे देखो, द ई दी ये आ या, दिया। ल ई ली ये आया, लिया। स ई सी ल आला, सिला। र ई री ये आ या, रिया। द ई दी ल आ ला। ये है हमारी आज ई की मात्रा। हिंदी सब्जेक्ट है ई की मात्रा। थैंक्स बेटा।